वक्त है देश दुनिया की खबरों को फटाफट अंदाज में जानने का। सबसे पहले आज की बड़ी खबरें आपको दिखाते हैं देश टॉप 10 में। 4 बड़े रेलवे प्रोजेक्ट्स को मोदी कैबिनेट की हरी झंडी। 24,634 करोड़ रुपए परियोजनाओं की मंजूरी। 3 राज्यों के 18 जिले कवर होंगे। दिल्ली में दिवाली और छठ पर यूपी बिहार जाने वालों को मोदी सरकार का बड़ा तोहफा। 12,000 स्पेशल ट्रेन चलाने के प्रस्ताव को कैबिनेट से मिली मंजूरी। कल नवी मुंबई एयरपोर्ट का उद्घाटन करेंगे पीएम मोदी। मुंबई मेट्रो लाइन 3 का अंतिम चरण में होगा शुरू काम। मुंबई वन मोबाइल ऐप भी लॉन्च करेंगे प्रधानमंत्री। सुप्रीम कोर्ट ने चुनाव आयोग से बिहार के वोटर लिस्ट से हटाए गए नामों की डिटेल मांगी। 9 अक्टूबर तक 3,66,000 नामों का ब्यौरा सौंपने के लिए कहा। सुप्रीम कोर्ट पहुंचा जानलेवा कफ सिरप का मामला। रिटायर्ड जज की निगरानी में सिरप से हुई मौतों की सीबीआई जांच की मांग। कंपनी का लाइसेंस रद्द करने की भी अर्जी। कफ सिरप को लेकर तमिलनाडु सरकार की रिपोर्ट में बड़ा खुलासा। कफ सिरप बनाने में 350 से ज्यादा खामियां, गंदगी के बीच बनाया जा रहा था सिरप। रायबरेली में दलित की पीट-पीट कर हत्या पर सियासत गरमाई। राहुल गांधी बोले यह सिर्फ एक दलित की नहीं, इंसानियत, संविधान और न्याय की हत्या। राहुल गांधी के बयान पर योगी के मंत्री जयवीर सिंह का पलटवार। कहा रायबरेली के दोषियों को कड़ी सजा मिलेगी। यूपी में एक्शन लेने वाली सरकार। आम आदमी पार्टी के राष्ट्रीय संयोजक अरविंद केजरीवाल को मिला नया बंगला। केंद्र सरकार ने 95 लोधी एस्टेट का टाइप 7 बंगला अलॉट किया। अभिनेत्री शिल्पा शेट्टी ने मुंबई आर्थिक अपराध शाखा से पूछताछ हुई है। 60 करोड़ के कथित धोखाधड़ी मामले में करीब 4.5 घंटे तक शिल्पा शेट्टी से सवाल जवाब हुए। उत्तर प्रदेश से जुड़ी बड़ी खबरें आपको दिखाते हैं यूपी टॉप 10 में। लखनऊ में वाल्मीकि जयंती कार्यक्रम में शामिल हुए सीएम योगी। कहा वाल्मीकि जी ने प्रभु श्री राम के आदर्शों को जन जन तक पहुंचाया। सीएम योगी का सपा पर हमला। बोले वोट बैंक के लिए जातियों का इस्तेमाल हो रहा। सपा सरकार में महापुरुषों के स्मारकों को तोड़ने की धमकी दी गई। सीएम योगी बोले कि भगवान वाल्मीकि का अपमान मतलब भगवान राम का अपमान। बीजेपी ने हमेशा महापुरुषों के सम्मान की रक्षा की। बरेली में तौकीर रजा के करीबियों पर एक्शन जारी। पूर्व सपा पार्षद का बारात घर और इलेक्ट्रिक स्कूटी शोरूम सील। कांग्रेस पार्षद के कार गैराज पर भी ताला लगा। मेरठ में तमंचा दिखाकर रंगदारी मांगने वाला बदमाश हाफ एनकाउंटर हुआ। पुलिस की जवाबी कार्रवाई में हिस्ट्री शीटर शहजाद के पैर पर गोली लगी। बलिया में बाउंसर्स की गुंडागर्दी। मामूली बात पर डॉक्टर के बाउंसरों ने मरीज को जमकर पीटा। डॉक्टर और उसके बाउंसर्स के खिलाफ केस हुआ दर्ज। रायबरेली में अवैध तरीके से ड्रोन उड़ाने वालों पर बड़ी कार्रवाई। पुलिस ने 2 आरोपियों को पकड़ा। लखनऊ का जुनैद और सीतापुर का आवेश गिरफ्तार। गोरखपुर में भीड़ का शिकार बना मुस्लिम युवक। पत्नी को भगाने के आरोप में भीड़ ने बेरहमी से पीटा। पिटाई के बाद हमलावर मौके से फरार। गाजियाबाद में तेज रफ्तार ट्रक ने बाइक सवार 2 लड़कों को रौंदा। मौके पर ही एक की मौत, दूसरे की हालत गंभीर। पुलिस ट्रक ड्राइवर की तलाश में है। हाथरस में खूंखार बंदरों का आतंक। छत पर खेल रही बच्ची पर बंदरों के झुंड ने हमला कर दिया। छत से नीचे गिरी बच्ची की हालत गंभीर है।